मोबाइल का ग्लू रिमूवर कौन सा खरीदे? तो देखिए दोस्तों, ये है सबसे अच्छी क्वालिटी का ग्लू रिमूवर। ये है मैकेनिक कंपनी का, तो देख सकते हैं आप लोग, ये मैकेनिक कंपनी का सबसे अच्छा होता है, तो इसको ले सकते हैं। तो चलिए फिर इसको हम अनबॉक्स करके देखते हैं इसके अंदर क्या क्या देता है। तो देखिए दोस्तों, ये निकल गया मैकेनिक कंपनी का ग्लू रिमूवर। इसमें कोई भी ग्लू रिमूव कर सकते हैं। ये मैकेनिक कंपनी का बहुत अच्छा होता है। तो देखिए इसका बीट, इसमें 6-7 ठो बीट दे दिया है। इसमें कटिंग भी कर सकते हैं और होल भी कर सकते हैं, बहुत कुछ होगा इसमें। ये बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है मैकेनिक कंपनी, तो इसको आप लोग ले सकते हैं। मैकेनिक कंपनी ब्रांडेड कंपनी होता है, तो इसको आप लोग